हाय व्यूअर्स। तो अभी मैं आ गया हूँ एक नया चीज़ लेके जिसको बोलते हैं मोटो व्लॉगिंग। तो मैंने नया नया कैमरा खरीदा जो कि सेल्फ सपोर्टेड है। किसी ने कुछ भी नहीं दिया, मैंने बहुत मांगा। ऐसा नहीं कि मैंने लोगों से पैसा नहीं मांगा था, मैंने मांगा तो था लेकिन कोई दिया नहीं। अपनी फुटी किस्मत, क्या करे, अपने पैसों से कैमरा खरीद लिया। तो चलिए शुरू करते हैं मेरा पहला मोटो व्लॉग जो आप देख रहे हैं। तो मोटो व्लॉग के पहले ही जो आपने देखा कि ये देखो फाउंटेन देख लिया आपने, ठीक है। तो ये सब फाउंटेन निकलता हुआ रास्ता था, ऐसे पानी पानी सा हो गया था, कोई सैया ने नहीं देखा फिर भी पानी पानी सा हो गया। और सारे के सारे गाड़ी के अंदर से बिछड़ते हुए मैं निकल गया अपने ऑफिस के। और मैंने सोचा क्योंकि ये ना सिटी लाइफ ही दिखा दूँ कि घर से बाहर इतना दूर आने के बाद मुझे इधर क्या करना पड़ता है, कैसे बाइक लेके जाना पड़ता है। ये देखो भाई, ज़ीरो सिविक सेंस। अरे दीदी, इस वजह से गाड़ी का पीछे का जो वार्निंग लाइट वो नहीं दिख रहा है, बस इतना ही मैं बोलना चाहता था। ठीक है, आप देख लेना नेक्स्ट टाइम। तो इधर आ गए, थोड़ा सा इतना सा ट्रैफिक जैम था, ट्रैफिक जैम से आगे होते हुए फिर मैं चल पड़ा अपने ऑफिस के। और या फिर रास्ता खाली मिल गया। इधर बहुत बड़े बड़े रास्ते 6 लेन होता है, लेकिन कभी कभी छोटे छोटे गड्ढे तो आते ही है। ऐसा देखो, आप कितने भी अच्छे बना लो, कहीं कहीं छोटे छोटे एक दो हो जाते हैं कभी। मतलब गड्ढे के अंदर रास्ता अच्छा नहीं लगता, रास्ते के अंदर थोड़ा बहुत गड्ढा चलेगा। जैसे कि इधर भी थोड़ा बहुत गड्ढा बारिश में हो गया, तो इतना चलता है, इतना काफ़ी है, इतना सब लोग देख के चल सकता है। इससे ज़्यादा होगा, जैसे कि इधर हो गया ज़्यादा गड्ढा होगा, ये बुझाना चाहिए, इसमें थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होते हैं। तो अभी देखो इतने रास्ते में नहीं है तो सोच सकते कि आगे भी उतना कुछ होगा नहीं, तो छोटा मोटा प्रॉब्लम हो सकता है। प्रॉब्लम के बीच छोटा मोटा रास्ता होना बहुत ख़राब चीज़ होता है, लेकिन रास्ते के अंदर छोटा मोटा गड्ढा होना नॉर्मल चीज़ है, इंडिया में होता है, ये आपको संभाल के चलना पड़ेगा। तो हमने देख लिया डिलीवरी कंपनी का एक वॉल्वो वाला ट्रक। वॉल्वो है इसलिए मैंने मुड़ मुड़ के देख रहा था। और इधर से आते हुए जाते हुए, और ये था पुणे टू बेंगलोर वाला हाईवे। पुणे बेंगलोर हाईवे का ये जो स्ट्रेच है फ्रॉम वाकर टू बानी, ये लोकल रोड जैसे ट्रीट होता है। इसके लिए इधर रिंग रोड कब बनेगा पता नहीं, लेकिन बनने वाला है। तो मैं इधर से कट लेके चला गया मेट्रो के नीचे नीचे बलेवाड़ी के, और जिधर है हमारा ऑफिस। तो अभी हम चले ऑफिस के। और अभी इसी दौरान रोड साइड सही था और आ गया ट्रैफिक जैम। A few moments later. बाबा रे बाबा, कितना जैम है इधर। अरे बाप रे, बहुत सारा जैम है। देखते हैं कब तक जैम खुलता है, वेट। One eternity later. फाइनली द जैम इज ओवर। तो हम लोग अभी जा रहे हैं ऑफिस के, और मैं और मेरा बाइक दोनों मिलकर बाइक को पार्किंग में पार्क करना पड़ता है। तो अभी मैं जा रहा हूँ, इधर मैं आ गया ऑफिस। ऑफिस के इधर अंदर जाके अभी करना पड़ेगा बाइक को पार्किंग। तो जा रहे हैं अंदर, अभी जाके करूँगा बाइक पार्क। ये देखिए, इधर से बाइक लेके हम अंदर जा सकते हैं। और अभी करीब करीब हम पार्किंग के और आ ही गए, लगभग लगभग। थोड़ा सा और अंदर जाना पड़ता है, P2 से P3, और P3 में जाके करना पड़ता है बाइक पार्किंग। और पार्किंग के बाद जाना होता है लिफ्ट। लिफ्ट से चले जाएंगे ऊपर 14th फ्लोर, जिधर अभी मेरा ऑफिस है। अभी दिखाएंगे आपको कहाँ जा रहे हैं। आ गए, तो लिफ्ट वाला भैया को बता दिया अपना फ्लोर नंबर, उन्होंने लिफ्ट दबा दिया। आ भी गए, अब चले जा रहे हैं। टिंग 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 टिंग, अभी 14 फ्लोर आ जाएगा। हमारा ऑफिस रिस्ट्रिक्टेड एरिया है, तो ऑफिस का अंदर वाला कुछ दिखा नहीं सकते। खिड़की से मैं बाहर आपको दिखा सकता हूँ थोड़ा सा एक झलक के लिए, कि मेट्रो बहुत दिनों से बन रहा है। जब से मैंने पुणे में आया सुन रहा हूँ कि मेट्रो बन रहा है, तो अभी तक बन ही रहा है। कब बन के ख़त्म होगा वो तो हमें भी नहीं पता है। सुनने में आया था कि इस महीने खुलेगा, हर महीने सुनने में आता है कि उसी महीने मेट्रो चालू होगा, लेकिन चालू नहीं हुआ। तो क्या करें, लिफ्ट में से जा रहे हैं नीचे। 26 मीटर, 26 या 28 मीटर नीचे चले गए, और फिर से ले लिया सेम लोकेशन से बाइक, और ऐसे चले।
तो जस्ट ऐसे ही मैं जाता हूँ घर, अपना बाइक लेके पीछे चले जाता हूँ। ऐसे ही जाना पड़ता है और उधर तक जाने के लिए भी जाम थोड़ा बहुत था। लेकिन यहाँ हमने क्या देखा भाई, इन्हीं का लाइफ है, मस्त सो रहे हैं गाड़ी के अंदर। ये देखो, मैं एक मिनट दिखाता हूँ आपको। देखो ये जो गाड़ी है कंटेनर, इसका एक तरफ का डोर ओपन है। इधर लोग जस्ट मस्त सोए हुए हैं। क्या मस्त सोए हैं, फ़ोन चला रहे हैं सोए। क्या मस्त जर्नी है उनका। तो ये सब देख के मैं आ रहा था और आने के बाद ये बहुत सुनहरे रोड है, ये रोड बहुत सुंदर है। इधर से आने के बाद मैं आ गया राधा चौक। राधा चौक से हमको लेना होता है राइट टर्न, फिर हम चले जाते हैं हाईवे। सो किसी ने तो एक दिन बोला था, इफ देयर इज एनी क्या बोलते भूल गया मैं, देयर इज अ विल देयर इज अ वे, इफ देयर इज नो देयर इज हाईवे। हमारे से ये प्रीवियस सेम ने बोली थी। अभी मैं चला जा रहा हूँ नेक्स्ट हाईवे के, और क्योंकि मुझे आना था घर। क्या कविता है, मुझे जाना था हाईवे के और मुझे जाना है घर। क्या कविता है, वाह। तो अब बस देखते रहिए आगे क्या होता है। और इसी रोड में मुझे मिल गया एक बंदा जो कि पोलियो ठीक टाइम पे नहीं पीने के वजह से ऐसे उल्टा सीधा बाइक चलाता है, जिनको हेवी ड्राइवर बोला जाता है। देख लो थोड़ा सा आप भी। मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखेगी। मैं भी गाली नहीं दे सकता, बहुत फटफटी आवाज़ जगा के गया है। भाई तुम अकेले बंदा नहीं हो जिसके पास बाइक है। तो इधर मुला रिवर में नदी जो है वो ऐसे नाला टाइप का होता है, और इधर भी रास्ते के बीच में नाला टाइप का ही हो गया। मैं तो बस फिशिंग करने के लिए सोचा था, लेकिन उतना गहरा भी नहीं है। इधर पानी सा हो गया है। क्या करे, बारिश का मौसम है, थोड़ा बहुत होगा, क्योंकि जब इतना तेज़ बारिश हुआ उसमें से इतना रोड का हालत तो ख़राब हो सकता है नॉर्मली। इतना तो मान के चलना पड़ता है, जो कि नहीं होना चाहिए, बट ठीक है, अभी हो जाएगा कभी, ठीक ये भी हो जाएगा, कभी हो सकता है। तो रोड गड्ढे ये सब से निकल के मैं आ गया हिंजेवाड़ी के, और हिंजेवाड़ी आ गया। अभी थोड़ी देर में मैं आ रहा हूँ अपने घर, और रूम पे आने के बाद फिर मैंने क्या किया, फिर से मैंने काम किया। अभी मैं काम ही कर रहा हूँ, और इसके बीच में एक दो मिनट करके टाइम निकाल के बीच में जो मेरा रेस्टिंग टाइम है, उसी टाइम पे मैंने व्लॉग एडिट किया, तो थोड़ा माइंड भी रिफ़्रेश हो जाता है, व्लॉग भी हो जाता है। और ये देखो सुबह से ज़्यादा पानी आ गया, क्योंकि इधर फाउंटेन आ गया था ना, नेचुरल फाउंटेन, उसी ने पानी छोड़ के रखा है, इसलिए इतना पानी सा हो गया है। क्या करे फिर, ऐसे ही पैर उठा के आना पड़ता है लेग गार्ड के ऊपर, ताकि पैंट ना भीगे। इसमें से भी जिनके पास बजाज एवेंजर है, उनका तो बस पिछवाड़े भी भीग जाते हैं। क्या पता कैसे चलाते हो बाइक, मुझे नहीं पता। तो ऐसे में आ गया अपने घर, और आज का व्लॉग मैं इधर ही करता हूँ ख़त्म। अभी मैं कर दूंगा आपको टाटा बाय बाय। अगर आपको ये जैसा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए। अगर नहीं अच्छा लगा और कोई चेंजेस चाहिए तो बताते रहिए। तब तक के लिए बाय बाय।